अस्सलामुअलैकुम भाई। ये देखो मैं आपको क्या करते हैं, यहाँ पर पिक्चर आ रही होगी मैं पहले कैसा था और अब कैसा हो गया। अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा हो गया। मेरी मम्मी बोल रहे थे बेटा तुम अच्छे लग रहे हो। अच्छा अभी आंधी की हवा चल रही है और अभी हम देखेंगे बारिश भी होगी तो ब्लॉग है, ठीक है। एक और ब्लॉग तो भाई अभी बारिश शुरू हो गई है। ये देखो पूरी बारिश शुरू हो गई है। ये देखो पूरी गली गीली हो गई है, बारिश शुरू हो गई है। मिनट फोकस करके दिखाता हूँ ज़रा। मैं ना ये पाउच है ना इसके अंदर ताकि फ़ोन दिलाना हो भाई हाय हाय चिलिंग इन रेन यार कसम से। देखें अबे तेरी अबे बुरी हालत हो रही है। एक मिनट। तो भाई ऐसी आवाज़ इसलिए आई कि मैंने ना वाटर बैग पहना हुआ था क्योंकि बारिश हो रही थी और ताकि मैं ना फ़ोन कैरी कर सकूँ इजीली। ये आगे ना बकरा ईद की वीडियोस जब बनाऊंगा तो गाय वाई भाएंगी तो मैं फ़ोन तो हाथ में नहीं रखूँगा तो इसका इस्तेमाल करूँगा। सॉरी थोड़ा आ रहा है लेकिन आप वीडियो देखें बस। ये देखिए थोड़ी देर में तेज़ बारिश भी शुरू हो जाएगी। सोचा था आज हम लोगों ने कि हम लोग आज क्रिकेट खेलेंगे लेकिन पूरा मनसूबा पानी में मिल गया। अब आपको सही मजे क्यों नहीं आ रहा है? एक मिनट। अगर सॉरी फोकस का थोड़ा इशू है क्योंकि मैं ना पाउच के साथ करो तो थोड़ा इशू आ सकता है। इतने मतलब मैं क्या बोलूँ इतनी ना यार क्या वेदर है माशाल्लाह। इस वेदर के लिए बंदा वेट करता है लेकिन हमारे टेरेस का भी हाल बेहाल हो गया कसम से। मैं और मेरा भाई है, ये देखिए हल्की हल्की बारिश हो रही है। हमारा छोटा भाई है ना वो बड़ा डरता है छोटा वो मतलब मेरा मैं दूसरा भाई है ना वो थोड़ा डरता है इन चीज़ों से मतलब आंधी से बारिश से। तो वो नहीं बाकी मैं और मेरा सबसे छोटा भाई तो बहुत मज़ा आता है। देखें मास्टर जानी बेचारी जैसी आंधी शुरू हुई ना तो मैंने ना अपनी अम्मी को बोल दिया कि वेरी गुड। वो देखो रोहन भैया वो देखे मेरा कदम खड़ा हुआ। ये देखें यार आय हाय बड़ा अच्छा मौसम हो रहा है। अगर बारिश थोड़ी और तेज़ होती तब हाँ तो भाई बारिश भी बहुत तेज़ हुई और हवा भी बहुत तेज़ हुई। आप देखें चेक करें। ये देखें हवा बहुत तेज़। हुसैन आ जाओ यार। सॉरी थोड़ा ना इशू इससे छोड़ना क्योंकि ये हवाएं चल रही घर में वो रहा होगा मेरा भाई का शर्ट हो रही है। देखें उफ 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 अल्लाह उसको हम नहीं हो रहे हैं। ये कितना प्रेशर आ रहा है माशाल्लाह। अल्लाह कुदरत चेक करें हम लोग। और गली की वैसी थोड़ी थोड़ा मतलब डार्क है मतलब देखें थोड़ी बारिश हो रही है मतलब प्रोसेस में मतलब बारिश थोड़ी तेज़ हो रही है। जैसे हवा देखें जैसे हवा रुकती है तो फिर पता चलता है हाँ भाई बारिश कुछ है वरना हवा के बगैर सारी बारिश धक्का हो रही है। मसला ये अभी कहते हैं मिट्टी का तूफान आया हुआ है और बारिश एक साथ हो रही है। तो मिट्टी के तूफान में मिट्टी भी हर तरफ हो रही है तो मिट्टी से बारिश भी हर तरफ हो रही है। लेकिन जब मिट्टी रुक जाती है तो बारिश एक जगह स्टेबल हो जाती है। ये देखें अब ये देखें तो हमारी बचपन वाली हरकत देखना था। बचपन वाली हरकत देखें ये आया देखिए जैसे ही आएगा ना यहाँ पर। ये देखें हमारी बचपनों वाली हरकत है। ये देखें ये बचपन वाली हरकत है। हम इसको ये देखें हम इसको पकड़ लेते ये देखें ये देखें और ये हमसे ढूंढ नहीं आ पाता। ये देखें कई पत्ते टूट जाते। अरे आंसू देखिए मेरी आँख में कुछ चली गया था। अच्छा ये देखें यार उफ मतलब सब अच्छा हो रहा है ना। ज़्यादा बारिश हो रही ना ज़्यादा कुछ हो रही मज़ा आ रहा है। गुड फीलिंग्स पॉजिटिविटी। यार मैं चाहता हूँ ऊपर छत पे हूँ लेकिन अभी अब्बू भी नहीं हो ऊपर से इतनी कम बारिश की छत पे मैं क्या करूँगा। मैं ज़रा वहाँ देख रहा हूँ वहाँ ऊपर देखें मेरे ना कज़न से ये वाला घर दिख रहा है ना आपको। ये वाइट वाला मतलब पेड़ बीच में है वाइट वाला घर दिख रहा है ना ये मेरे कज़न का घर है। तो यहाँ वो छत पे है तो चौकीदार ये देखिए चौकीदार जा रहा है हमारा हनीफ। देखें इसको तो भाई अब हम आपको बारिश के सिनेमैटिक दिखाते हैं।
मन हो रहा है खेलने के लिए। तो बस इतना छोटा सा व्लॉग था, ईद का व्लॉग छोटा सा है तो क्या दिखाऊं मैं। अभी बारिश भी हल्की हल्की आहिस्ता आहिस्ता रुक रही है। तो फिर अगली वीडियो में मिलेंगे, प्लीज़ सब्सक्राइब करके रख लें क्योंकि वीडियोज़ आ रही हैं अगली वीडियो में।